मैं आया हूँ इंडिया टूर पे, इंडी स्ट्रीट फूड टेस्ट करने, बॉलीवुड का ठुमका सीखने और एआई मैजिक भाई से मिलकर सेल्फी लेने। ये तो असली मार्वल वाला मोमेंट है। एक बिल्ली ऊपर लटक रही है और मैं नीचे पॉपकॉर्न खा रहा हूँ। ये स्टंट ट्रेंड पागल के द्वारा किया जा रहा है। घर पे ट्राई मत करना, वरना मम्मी स्लिपर निकाल देगी। बिली रिलैक्स, मैं हूँ डेडपूल, तुम्हारे लिए जान दे सकता हूँ। इस बिल्ली में वुल्वरीन का खून है क्या? चल आजा वोल्वरिन की बच्ची, नीचे छोड़ देता हो। आज का टूर तो इमोशनल हो गया दोस्तों। अगला व्लॉग शादी क्रैश या गणपति विसर्जन, आप डिसाइड करो, मैं रेडी हूँ।